हरे भरे पेड़ पर दो चिड़िया रहती थीं, मीना और रानी। दोनों रोज सुबह मिलकर सूरज को नमस्ते करतीं और साथ साथ दाना चुगने निकल जातीं। एक दिन तेज आंधी आई। मीना ने जल्दी से अपने घोंसले को मजबूत कर लिया, लेकिन रानी ने ध्यान नहीं दिया। आंधी में उसका घोंसला टूट गया और अंडे जमीन पर गिर गए। रानी रोने लगी। मीना तुरंत उड़कर आई और बोली, रो मत बहन, हम मिलकर नया घोंसला बनाएंगे। दोनों ने मिलकर पूरे दिन मेहनत की। तिनका तिनका जोड़कर उन्होंने एक मजबूत घोंसला तैयार कर दिया। रानी ने मुस्कुराते हुए कहा, सच्चा दोस्त वही है जो मुश्किल में साथ दे। मीना ने चहचहाते हुए जवाब दिया, और हम हमेशा साथ रहेंगे। उस दिन से दोनों चिड़िया और भी गहरी दोस्त बन गईं।